दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आपके फ़ोन में यहाँ पे कोई भी वीडियो चला रहे हो तो वीडियो तो यहाँ पे चल रही है लेकिन इसमें से आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रही है। अगर आप किसी के पास फ़ोन लगाते हो या उधर से फ़ोन आती है तो भी आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, तो हम 2 तरीका बताएंगे। दोनों तरीका में कोई ना कोई तरीका से आपके फ़ोन में आवाज़ 100% ठीक हो जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहले आप यहाँ से बैक होकर होम स्क्रीन पे चले आइएगा। होम स्क्रीन पर आने के बाद में अपने फ़ोन की पावर बटन को आप यहाँ पे दबाकर 2-3 सेकंड के लिए रखिएगा, तो कुछ इस प्रकार की ऑप्शन आएगी। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगी रीस्टार्ट, तो रीस्टार्ट पे यहाँ से क्लिक करना है और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। जब रीस्टार्ट पर क्लिक कीजिएगा तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होगा और फिर अपने आप ऑन होगी। जब ऑन हो जाएगी तो उसके बाद अपने फ़ोन में आप यूट्यूब या कोई भी वीडियो को चलाकर अगर आप देखिएगा तो यहाँ से आवाज़ आने लगेगी। लेकिन ये परमानेंटली सॉल्यूशन नहीं है, 1 घंटा 2 घंटा या 1-2 दिन चलेगा और फिर आपका फ़ोन की आवाज़ बंद हो जाएगी। तो उसके लिए आपको एक और सेटिंग अपने फ़ोन में करना होगा। तो अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को खोज लीजिएगा। हम सभी के फ़ोन में सेटिंग ऐप दी हुई रहती है, तो यहाँ से सेटिंग ऐप खोज लीजिएगा। उसके बाद सेटिंग को ओपन कीजिएगा। जैसे सेटिंग ओपन कीजिएगा तो हो सकता है आप जिस कंपनी का फ़ोन लिए हो उसमें कुछ अलग सेटिंग दिया हो, हमारे फ़ोन में कुछ अलग सेटिंग दिया हो। तो अगर इस ऑप्शन से हम ये सेटिंग करके बताएंगे तो हो सकता है आपके फ़ोन में ये सेटिंग मैच ना करे। इसलिए सबसे आसान सेटिंग हम आपको बताते हैं। सबसे ऊपर आइएगा, यानी मेन सेटिंग में सबसे ऊपर आइएगा और यहाँ सर्च सेटिंग की ऑप्शन मिलेगी या सर्च का यहाँ पे आइकन मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ सर्च में आपको लिखना है RESET, रीसेट लिखना है। रीसेट लिखकर यहाँ पे रीसेट की ऑप्शन आ जाएगी, तो रीसेट की ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। या हो सकता है रीसेट फ़ोन की ऑप्शन है, तो रीसेट फ़ोन पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे रीसेट की ऑप्शन आपको खोज लेना है या रीसेट फ़ोन की ऑप्शन खोज लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो रीसेट की ऑप्शन मिल गई, तो इस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में थोड़ा-सा आपको नीचे आना है, तो यहाँ पे देखिएगा आपको 4, 5, 6 ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग, रीसेट वाईफाई एंड ब्लूटूथ सेटिंग, रीसेट स्टेबिलिटी सेटिंग, फैक्ट्री डाटा रीसेट। तो आपको इसमें जो हम सेटिंग रीसेट करने के लिए बताएंगे वही रीसेट करना है, दूसरा सेटिंग को रीसेट नहीं करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन मिलेगी रीसेट ऑल सेटिंग, तो आपको अपने फ़ोन में सिर्फ रीसेट ऑल सेटिंग को ही रीसेट करना है, दूसरा सेटिंग को रीसेट नहीं करना है। इससे आपकी सेटिंग में कोई भी प्रॉब्लम होगा तो रीसेट कर दीजिएगा, तो आपकी डाटा कोई भी डिलीट नहीं होगा। जो सेटिंग फंसी हुई होगी, जो सेटिंग में प्रॉब्लम होगी, वो रीसेट हो जाएगी। हमेशा के लिए आपके फ़ोन में जो साउंड का प्रॉब्लम है, आवाज़ की प्रॉब्लम है, वो फिक्स हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। तो यहाँ रीसेट पर आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे देखिएगा एक सबसे नीचे एक ऑप्शन आएगी रीसेट सेटिंग, इस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में हो सकता है आपके फ़ोन में जो लॉक स्क्रीन आप लगाए होंगे, वो लॉक स्क्रीन यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ से अपने फ़ोन की लॉक स्क्रीन को वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद में फाइनली यहाँ रीसेट की ऑप्शन मिलेगी, रीसेट पर आपको क्लिक कर लेना है। 2-3 सेकंड आप इंतजार कीजिएगा, ये रीसेट कंप्लीट हो जाएगा। हो सकता है यहाँ पे, चलिए हम रीसेट दोबारा करके देख ले रहे हैं। बहुत किसी मोबाइल में फ़ोन स्विच ऑफ होकर ऑन होता है अगर ऑल रीसेट सेटिंग कीजिएगा तो। अभी देखिएगा हमारे फ़ोन यहाँ पे स्विच ऑफ हो गई, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे अब ऑन होगी। तो यहाँ पे जैसे फ़ोन स्विच ऑफ होगा उस बीच में अपने फ़ोन को कोई भी बटन को नहीं दबाइएगा, ये ऑटोमेटिक ऑन होगा। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन रीस्टार्ट फाइनली हो गया। अब अपने फ़ोन को यूट्यूब चलाइए या कोई वीडियो चलाकर देखिए, अगर आपके फ़ोन से आवाज़ आ रही है तो आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो गया, ठीक हो गया। अगर आपके फ़ोन में ये दोनों सेटिंग अप्लाई करने के बाद भी आपकी फ़ोन की स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप अपने फ़ोन की स्पीकर को किसी मोबाइल शॉप पे जाकर चेक कराइएगा। हो सकता है आपके फ़ोन की स्पीकर खराब हो गया होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
पूरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।